थक के क्यों बैठ गए साथ में चलने वाले। यूं लिखने को हमने भी लिखा बहुत है, पसंद आए एक शेर इतना बहुत है। ये उर्दू मेरी बहना है, ये हिंदी का ही कहना है। तुम्हें गैरों से खतरा है, मुझे अपनों से अंदेशा। तुम्हें खौफे तलातुम है, मुझे डर है किनारों से। हर धारा में है छिपा अंतस मन का प्यार ओ बादल। प्यार मोहब्बत के लिए तोड़े हर दीवार, इस होली पर आइए दिल जाएं सब हार। दोस्तों नमस्कार, पीपुल समाचार के सभी पाठकों दर्शकों को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। इस पावन मौके पर हम लेकर आए हैं प्यार मोहब्बत सद्भाव के रंगों से भरी कविताएं। यह मौका है खुलकर जीने का, उत्सव मनाने का, भूल जाएं कोरोना का स्याह चेहरा और उमंगों में डूब जाएं। इस यादगार पल को जीवंत करने के लिए हमारे साथ मौजूद है अदबी शहर भोपाल के जाने माने शायर कवि। ये शायर आपको प्यार का पैगाम देंगे, हंसाएंगे, गुदगुदाएंगे भी और आपके भीतर उमंगें भी भरेंगे। सबसे पहले पेश हैं शहर के शायर मनीष श्रीवास्तव बादल। मनीष गज़लें कहते हैं, गीत कहते हैं, वे दोहे भी लिखते हैं। इस मौके पर वे होली से सराबोर अपने दोहे पेश करें। इससे पहले मैं गीत की कुछ चंद पंक्तियां पेश करना चाहूँगा। दोस्तों, फागुन ऐसा मौका है जब लोगों के मन में उल्लास भर जाता है। हर तरफ ऐसा लगता है जैसे फूलों का दरीचा खुल गया हो। कहीं अमराई महक रही है, कहीं कोयल कुहू कर रही है, कहीं से बांसुरी की धुन सुनाई दे रही है। कुछ इसी तरह के भावों से भरी ये पंक्तियां पेश करना जा रहा हूँ। गली गली डगर डगर, गली गली डगर डगर नेहा का राग है। गली गली डगर डगर नेहा का राग है, दृष्टि में पुष्प खिले अंतर में भाग है। बरसों के बाद बजी अंतर में बांसुरी, सदियों के बाद घुली। बरसों के बाद बजी अंतर में बांसुरी, सदियों के बाद घुली सांसों में माधुरी। लहराता बादल है, जीवन का आंचल है, पुलकित है रोम रोम, अंग अंग पागल है। अंजुरी में गंगा है, अधरों पर आग है, दृष्टि में पुष्प खिले अंतर में भाग है। और इन्हीं पंक्तियों के साथ मैं आवाज दे रहा हूँ भाई मनीष श्रीवास्तव बादल जी को। नमस्कार, मैं मनीष श्रीवास्तव बादल भोपाल से हूँ और पीपुल समाचार के सभी दर्शकों को होली की शुभकामनाएं प्रेषित करता हूँ। कोरोना का समय है, होली खेलिए लेकिन संभल के खेलिएगा। थोड़ी दूरी का भी कोशिश कीजिए कि दूरी रख के होली खेलें, पिचकारी से होली खेलिए इस बार। चलिए, आज मैं आपको इस पीपुल समाचार के माध्यम से कुछ होली से संबंधित दोहे सुनाता हूँ और उसके बाद कुछ मुक्त दोहे और एक आध गजल सुनाता हूँ आपको। सुनिएगा। भूल गिले शिकवे सभी, गले मिले सब लोग। भूल गिले शिकवे सभी, गले मिले सब लोग। मेल मिलापों का बना होली पर संजोग ओ बादल, होली पर संजोग। एक और दुआ सुनिएगा। भस्म करो इस होली का मन के सारे द्वेष। भस्म करो इस होलिका मन के सारे द्वेष। मिलजुल कर रहना सभी, जितने दिन है शेष ओ बादल, जितने दिन है शेष। रंगों की भी धार है, व्यंग्यों की भी धार। रंगों की भी धार है,
व्यंगों की भी धार, हर धारा में है छिपा अंतस मन का प्यार। ओ बादल अंतस मन का प्यार। एक दोहा सुनाना चाहता हूं, आप समझने की कोशिश कीजिएगा। थोड़ा दुखद है, होली के मौके पे दुखद तो नहीं सुनाना चाहिए, लेकिन एक दृश्य है दिखाना चाहता हूं कि हमारे समाज में जब कभी औरतें विधवा हो जाती हैं तो वो होली नहीं खेलती हैं। बहुत दुख की बात है, वो रंग नहीं लगाती हैं, वो मांग में सिंदूर नहीं भरती हैं। जब उनको अबीर लगाया जाता है तो ऐसे समय पे वो अबीर नहीं लगवाती, वो बच्चों से बोलती है कि मेरे पैर पे गुलाल रख दो, मेरे माथे पे मत लगाओ। तो एक दृश्य वो बचपन में कभी मैंने देखा था, उस भाव को याद करते हुए ये दुआ सुनिएगा कि उस बेवा की यूं मनी होली उसके गाँव, उस बेवा की यूं मनी होली उसके गाँव। चुटकी एक गुलाल की पुत्र धरे बस पाँव। बादल पुत्र धरे बस पाँव। बहुत धन्यवाद। होली पे थोड़ा हुड़दंग होता है, मैंने थोड़ा इस तरह का सुना दिया। चलिए एक मस्ती का दुआ सुनाता हूँ। बड़े मीठे मीठे संबंध होते हैं, रिश्तेदारी होती है, कहीं साले सालियाँ जीजा जी लोग होते हैं, दामाद होते हैं घर के, तो एक मस्ती वाला दुआ सुनिएगा। कहते हैं थोड़ा हुड़दंग का त्योहार है ये, इसमें बहुत से हुड़दंग होते हैं, उस हुड़दंग से भरा हुआ ये दुआ सुनिएगा, कुछ और सोचने की जरूरत नहीं है। साली सरहज देख कर होली में दामाद, साली सरहज देख कर होली में दामाद, खुल कर करते जा रहे दो अर्थी संवाद। ओ बादल दो अर्थी संवाद। और कोई चैती गा रहा, चैती एक विधा है गाने की जो कि छठ के समय में गाते हैं और फाग होली के समय में गाते हैं। सुनिएगा। कोई चैती गा रहा, गाता कोई फाग, कोई चैती गा रहा, गाता कोई फाग। सभी अलापे जा रहे अपना अपना राग। ओ बादल अपना अपना राग। चलिए दो चार मुक्त दोहे सुना देता हूँ, ये होली के दोहे थे। हमने देखा है कि इलाहाबाद जहाँ पे संगम है गंगा जमुना का, वहाँ पे कुंभ का मेला लगता है, लोग सेलिब्रेट करते हैं, जाकर के त्योहार मनाते हैं। वहाँ गंगा और जमुना का संगम दिखाई देता है, एक लाइन सी बनती है। लेकिन ऐसी मान्यता है कि वहाँ पे सरस्वती नदी भी है जो नीचे से आती हैं और आके अपने बहनों से मिलती हैं, लेकिन वो दिखाई नहीं देती हैं। तो ये जो सरस्वती है वो नीचे से आती हैं, वहाँ पे त्रिवेणी बनता है, लेकिन लोग संगम समझ करके गंगा जमुना का संगम समझते हैं और वहां पे त्योहार मनाते हैं। उस भाव के साथ में ये दोहा लिखा था, सुनिएगा कि गंगा जमुना का मिलन दे ढोलक पे थाप, गंगा जमुना का मिलन दे ढोलक पे थाप। बहनों से आकर मिली सरस्वती चुपचाप। बादल सरस्वती चुपचाप। एक चुनाव का समय, अभी आप देख रहे होंगे कि पश्चिम बंगाल में चुनाव का समय है, दिन भर वही खबरें आती हैं केवल। तो एक दोहा लिखा था, सुनिएगा, शायद आपको अच्छा लगे कि कौवा कोयल हो गया जब जब हुए चुनाव। खूब मीठी मीठी बातें होती हैं। कौवा कोयल हो गया जब जब हुए चुनाव।
बादल, अंदर अंदर काम। चलिए दोहे के श्रृंखला में अंतिम दोहा सुनाता हूं, शायद आपको अच्छा लगे। कि सच को मैंने सच कहा, एक कड़वी सच्चाई बता रहा हूं इस दोहे के माध्यम से, आप सभी लोग इससे गुजरे होंगे। कि सच को मैंने सच कहा, कहा झूठ को झूठ। सच को मैंने सच कहा, कहा झूठ को झूठ। बस मुझसे मेरे सभी गए तभी से रूठ। ओ बादल गए तभी से रूठ। आशा है आपको दोहे पसंद आए होंगे। चलिए मैं आपको गजल की तरफ लेके चलता हूँ, एक ताजा तरीन गजल जो आज के हालात पे लिखे हैं मैंने। इसके एक एक शेर आपको ऐसा लगेगा कि शायद एक आम आदमी के दर्द को बयान करने की कोशिश की है मैंने, और कुछ आज के हालात को अगर ये शेर दर्शाते हैं, आपको पसंद आते हैं, तो ये लिखना सार्थक होगा मेरा। सुनिएगा, इसको भी तरन्नुम में हाजिर करता हूँ। मैंने पूछे हैं सवालात, खुदा खैर करे। कहते हैं कि आज सवाल पूछना मना है, कुछ उसी भाव के साथ में इसका मतलब आया था। मैंने पूछे हैं सवालात, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। मैंने पूछे हैं सवालात, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। मैंने पूछे हैं सवालात, खुदा खैर करे। मैंने पूछे हैं सवालात, खुदा खैर करे। दिन में ही मेरी हुई रात, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। दिन में ही मेरी हुई रात, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। शेर सुनिएगा। पूछती खाली मेरी जेब हुक्मरानों से, हुक्मरानों से। पूछती खाली मेरी जेब हुक्मरानों से, पूछती खाली मेरी जेब हुक्मरानों से। क्या से क्या हो गए हालात, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। क्या से क्या हो गए हालात, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। एक और शेर देखिएगा, समझ में आया तो अच्छा लगेगा आपको शायद। देखता है नहीं कोई कभी इंसान मुझ में, इंसान मुझ में। देखता है नहीं कोई कभी इंसान मुझ में, देखता है नहीं कोई कभी इंसान मुझ में। पूछता धर्म कोई जात, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। पूछता धर्म कोई जात, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। रात दिन एक किया चैन सुकून पाने को, सुकून पाने को। रात दिन एक किया चैन सुकून पाने को, रात दिन एक किया चैन सुकून पाने को। खो के सब प्यार के लम्हात, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। खो के सब प्यार के लम्हात, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। एक और शेर मुझे बहुत पसंद है, सुनिएगा। अक्ल कहती है मेरी, उम्र कहती है मेरी, लुत्फ लूं मैं जीवन के, लूं मैं जीवन के। उम्र कहती है मेरी, लुत्फ लूं मैं जीवन के। उम्र कहती है मेरी, लुत्फ लूं मैं जीवन के। मैं हूँ बैठा लिए सदमात, खुदा खैर करे,
खुदा खैर करे। मैं हूँ बैठा लिए सदमात, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। अब तो करता ही नहीं कद्र कोई अशकों का, कोई अशकों का। अब तो करता ही नहीं कद्र कोई अशकों का, अब तो करता ही नहीं कद्र कोई अशकों का। मैं छिपाने लगा जज्बात, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। मैं छिपाने लगा जज्बात, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। एक और शेर मुझे बहुत पसंद है, आप सभी लोग भी इस शेर को सुनेंगे तो लगेगा कि शायद आपके लिए शेर है। सुनिएगा। मैंने लड़ने की सभी करके रखी तैयारी, रखी तैयारी। मैंने लड़ने की सभी करके रखी तैयारी, मैंने लड़ने की सभी करके रखी तैयारी। मुश्किलें छिप के करें घात, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। मुश्किलें छिप के करें घात, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। मक्ते का शेर सुनिएगा, मुझे बहुत पसंद है ये भी शेर। कि चल दिया सच की कठिन राह पे नादां बादल, नादां बादल। चल दिया सच की कठिन राह पे नादां बादल, चल दिया सच की कठिन राह पे नादां बादल। हर कदम मिलती मुझे मात, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। हर कदम मिलती मुझे मात, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। मनीष जी के बाद अगली कड़ी में डॉक्टर एहसान आज़मी को अपने आवाज दे रहा हूं। वे अपना कलाम पेश करेंगे। डॉक्टर आज़मी अरबी, फारसी और उर्दू के अच्छे जानकार हैं। बहुत खूबसूरत गज़लें लिखते हैं। उनके शेरों में एहसास की गहराई है। उनके लिए एक शेर याद आ रहा है मुझको। आप क्या अनुमान लेंगे पीर का, आप क्या अनुमान लेंगे पीर का, मैं तो हूँ सुल्तान इस जागीर का। दोस्तों पेश हैं डॉक्टर आज़मी। हाजिर में डॉक्टर एहसान आज़मी पीपुल्स समाचार के इस प्लेटफॉर्म पे आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। चंद गज़लें, चंद अशार होली के ताल्लुक से लेकर, और सबसे पहले आपको होली के इस शुभ अवसर पर दिली मुबारकबाद और शुभकामनाएं। पीपुल्स समाचार के तमाम ऑडियंस को मेरा सलाम, आदाब। होली के इस शुभ अवसर पर मैं आप सभी हजरात को दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ। होली के ताल्लुक से पहले 2-3 अशार पेश करता हूँ, फिर उसके बाद जैसा कि होली का माहौल होता है उसकी मुनासबत से कुछ गज़ल, कुछ अशार आपकी खिदमत में पेश करने की कोशिश करूँगा। शेर मुलादा फरमाया होली के ताल्लुक से, होली के संबंध में, कि होली को मनाना तो सिर्फ एक बहाना है, होली को मनाना तो सिर्फ एक बहाना है, बुग़्ज़ व कीना नफ़रत को हुल्की में जलाना है। होली को मनाना तो सिर्फ एक बहाना है, बुग़्ज़ व कीना नफ़रत को हुल्की में जलाना है। लाल नीले पीले भी, कासनी गुलाबी भी, लाल नीले पीले भी, कासनी गुलाबी भी, रंग सब मिलाकर अब रंग एक बनाना है। और फूल जैसे चेहरे हैं, रंग हर सू बिखरे हैं, फूल जैसे चेहरे हैं, रंग हर सू बिखरे हैं। आज मन शराबी है, आज दिल दीवाना है। फूल जैसे चेहरे हैं, रंग हर सू बिखरे हैं, आज मन शराबी है, आज दिल दीवाना है। और प्यार और उल्फत का एक जश्न है होली, प्यार और उल्फत का एक जश्न है होली। आज शेर उल्फत पर ही फ़कत सिखा सुनाना है। प्यार और उल्फत का एक जश्न है होली, आज शेर उल्फत पर ही फ़कत सुनाना है।
आप लोग जैसा कि जानते हैं कि होली के इस प्रोग्राम में या होली के अवसर पे, होली के जश्न में, होली के त्यौहार या तक़रीब में मोहब्बत के सारे रंग हमें देखने को मिलते हैं। वो चाहे अपने महबूब से मोहब्बत हो, चाहे समाज में मोहब्बत हो, चाहे दूसरे किसी कम्युनिटी से मोहब्बत की बात हो, मोहब्बत का सारा रंग हमें होली के अंदर महसूस होता है। शर्त यह है कि हम होली की रूह और उसकी भावना को समझने की कोशिश करें। और ज़ाहिर है मोहब्बत के इस अवसर पर मैं ये चाहूँगा कि कुछ मैं ऐसे अशार सुनाऊँ, ऐसे गज़ल सुनाऊँ जिसमें मोहब्बत की गुफ्तगू हो, चाहे वो मोहब्बत का पैगाम हो, चाहे मोहब्बत के ताल्लुक़ से दूसरी गुफ्तगू हो। तो ये गज़ल के चंद शेर मुलाज़ा फरमाएँ कि हर तरफ है हुस्न की यलगार तेरे शहर में। यलगार कहते हैं अटेक को। हर तरफ है हुस्न की यलगार तेरे शहर में, दिल है पैहम बरसरे पैकार तेरे शहर में। अगर इस मिसरे को मैं ट्रांसलिटरेट करने की कोशिश करूं तो यूं कह सकता हूं कि दिल मुसलसल लड़ रहा है यार तेरे शहर में। हर तरफ है हुस्न की यलगार तेरे शहर में, दिल है पैहम बरसरे पैकार तेरे शहर में। और नाज करता होगा जिन पर खालिक़े मुतलक भी अब, खालिक़े मुतलक ओनली क्रिएटर। नाज करता होगा जिन पर खालिक़े मुतलक भी अब खुद, नाज करता होगा जिन पर खालिक़े मुतलक भी खुद। ऐसे देखे हैं कई शहकार तेरे शहर में। और आज फिर आया है शायद दिल का सौदागर कोई, आज फिर आया है शायद दिल का सौदागर कोई, फिर सुनी पाजेब की झनकार तेरे शहर में। आज फिर आया है शायद दिल का सौदागर कोई, फिर सुनी पाजेब की झनकार तेरे शहर में। एक लबे नाजुक से तरसे है जरा सी दाद को। यहाँ मुझे स्टूडियो आप लोगों ने जिस तरह से डिज़ाइन किया है, यहाँ दाद वाद की कोई गुंजाइश नहीं है। तो चाहे तो इस पस मंज़र में इस शेर को देख लें कि एक लबे नाजुक से तरसे है जरा सी दाद को, कितना बेचारा है ये फनकार तेरे शहर में। एक लबे नाजुक से तरसे है जरा सी दाद को, कितना बेचारा है ये फनकार तेरे शहर में। और लेके तन्हा फिर रहा हूँ दिल के टुकड़े कू बकू, कूचा कूचा गली गली। लेके तन्हा फिर रहा हूँ दिल के टुकड़े कू बकू, देखना है कौन है दिलदार तेरे शहर में। और देख पहले पत्थरों के जख्म दिल के जिस्म पर, देख पहले पत्थरों के जख्म दिल के जिस्म पर, फिर बता तू कौन है गुलबार तेरे शहर में। गुलबार फूल बरसाने वाला। देख पहले पत्थरों के जख्म दिल के जिस्म पर, फिर बता तू कौन है गुलबार तेरे शहर में। और एक गज़ल के चंद शेर और मुलाज़ा फरमा लें कि किसी को हम मना भी लें तो कोई रूठ जाता है, किसी को हम मना भी लें तो कोई रूठ जाता है, किसी का दिल अगर रख लें किसी का टूट जाता है। किसी को हम मना भी लें तो कोई रूठ जाता है, किसी का दिल अगर रख लें किसी का टूट जाता है। ताल्लुक भी सबब बन जाता है तर्के ताल्लुक का, तर्के ताल्लुक ब्रेकअप। ताल्लुक भी सबब बन जाता है तर्के ताल्लुक का, किसी का हाथ थामे तो किसी का छूट जाता है। ताल्लुक भी सबब बन जाता है तर्के ताल्लुक का, किसी का हाथ थामे तो किसी का छूट जाता है। और हम अपना दिल तुम्हारे पास रखने को तो रख देते, हम अपना दिल तुम्हारे पास रखने को तो रख देते, मगर ये टूटने के खौफ से ही टूट जाता है। क्या बात। हम अपना दिल तुम्हारे पास रखने को तो रख देते, मगर ये टूटने के खौफ से ही टूट जाता है। और जो हमारे रिलेशंस होते हैं उसमें थोड़ी सी डिस्टेंस रखना बहुत ज़रूरी होता है, अदरवाइज उनको निभाना बहुत मुश्किल हो जाता है। अगला शेर देखें कि ताल्लुक में तकल्लुफ भी ज़रूरी है किसी हद तक, ताल्लुक में तकल्लुफ भी ज़रूरी है किसी हद तक, ज़्यादा अगर हवा भर दें गुब्बारा फूट जाता है। ताल्लुक में तकल्लुफ भी ज़रूरी है किसी हद तक, ज़्यादा अगर हवा भर दें गुब्बारा फूट जाता है। और इंसान कितनी ही बुलंदी पर पहुंच जाए, अपनी जड़ों से उसे जुड़े रहना बड़ा ज़रूरी होता है। आप देखते हैं कि जो हमारे यहाँ फ्लाइट्स होते हैं उनमें एक राडार सिस्टम होता है,
और जब उसका कनेक्शन उससे टूट जाता है तो उसके लिए बड़ी परेशानियां हो जाती हैं। अपने लैंडिंग में उसको बहुत परेशानियां आती हैं जहाँ तक उसे जाना है। तो इस पस मंज़र में ये शेर देखें कि बुलंदी पर पहुंचकर भी भटक जाता है मंजिल से, बुलंदी पर पहुंचकर भी भटक जाता है मंजिल से, ज़मीं से जब भी तैयारे का रिश्ता टूट जाता है। बुलंदी पर पहुंचकर भी भटक जाता है मंजिल से, ज़मीं से जब भी तैयारे का रिश्ता टूट जाता है। किसी को हम मना भी लें तो कोई रूठ जाता है। और एक गज़ल के चंद शेर मुलाज़ा फरमा लें जिसमें आपको प्योर होली का रंग महसूस करने को मिलेगा, देखने को तो नहीं मिलेगा लेकिन महसूस करने को जरूर मिलेगा। और इस मौसम का रंग भी थोड़ा बहुत आप इसमें देख सकते हैं। मतला है कि भड़कती जा रही है तशनगी बारिश की बूंदों से, भड़कती जा रही है तशनगी बारिश की बूंदों से, मेरे महबूब होठों को जरा कुछ बूंद होठों से। भड़कती जा रही है तशनगी बारिश की बूंदों से, मेरे महबूब होठों को जरा कुछ बूंद होठों से। है मैं खाने की मैं जायज़ न पीना ही मुझे ज़ेबा, है मैं खाने की मैं जायज़ न पीना ही मुझे ज़ेबा, पिला सकती हो मुझको तो पिला दो अपनी आंखों से, पिला सकती हो मुझको तो पिला दो अपनी आंखों से। और उफ़क़ नाज़ा बहुत है अपने माथे पर शफ़क़ रखकर, शफ़क़ वो शाम में जो एक सुर्खी होती है हमें जहाँ सूरज डूबता है वहाँ देखने को मिलती है। उफ़क़ नाज़ा बहुत है अपने माथे पर शफ़क़ रखकर, बिखेरो सुर्खियाँ तुम भी ज़रा आरिस के फूलों से। आरिस कहते हैं गाल को रुखसा को चीख से। उफ़क़ नाज़ा बहुत है अपने माथे पर शफ़क़ रखकर, बिखेरो सुर्खियाँ तुम भी ज़रा आरिस के फूलों से। और उठा लूँ अपनी पलकों से महर को है गिरा पड़कर, उठा लूँ अपनी पलकों से महर को है गिरा बढ़कर। कोहे गिरा मतलब बहुत वजनी पहाड़, बहुत भारी भरकम पहाड़। उठा लूँ अपनी पलकों से महर को है गिरा बढ़कर, मेरी जान कह दो तुम मुझसे अगर ये भी इशारों से। और आखिरी शेर देखें, मेरे इस प्रोग्राम का भी आखिरी शेर और इस गज़ल का भी आखिरी शेर कि तुम्हें गैरों से ख़तरा है मुझे अपनों से अंदेशा, तुम्हें गैरों से ख़तरा है मुझे अपनों से अंदेशा, तुम्हें खौफे तलातुम है मुझे डर है किनारों से। तुम्हें गैरों से ख़तरा है मुझे अपनों से अंदेशा, तुम्हें खौफे तलातुम है मुझे डर है किनारों से। भड़कती जा रही है तशनगी बारिश की बूंदों से। बहुत बहुत शुक्रिया नाजरीन, हाजरीन, सामीन, ऑडियंस जो भी हैं, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया और एक बार फिर होली की शुभकामनाएं आपको। बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर एहसान आज़मी के बाद अब डॉक्टर अंबर आबिद को आपके सामने हाजिर कर रहे हैं। डॉक्टर अंबर को शायरी विरासत में अपनी माँ से मिली है। उनकी माँ भी बहुत खूबसूरत गज़लें कहती थी। डॉक्टर अंबर आबिद भी बहुत खूबसूरत मिठास भरी शायरी करती हैं। उनके लिए एक शेर याद आ रहा है। ना जाने किस ख्याल से एक दस्तकार ने घुंघरू के मीठे बोल को घुंघरू में भर दिया, घुंघरू के मीठे बोल को घुंघरू में भर दिया। पेश है डॉक्टर अंबर आबिद। आदाब नाज़रीन, मैं डॉक्टर अंबर आबिद पीपल समाचार पत्र के भोपाल प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हूँ। सबसे पहले मैं आपको होली की हार्दिक शुभकामनाएं पेश करना चाहूँगी। ये त्यौहार जो है हमारी गंगा जमुनी तहजीब की नुमाइंदगी करता हुआ त्यौहार है और भोपाल गंगा जमुनी तहजीब की मिसाल है। तो सबसे पहले मैं इसी हवाले से पहला शेर पेश करना चाहूँगी कि मेरे सर पे रहे आंचल तेरी बिंदी सलामत हो, मेरे सर पे रहे आंचल तेरी बिंदी सलामत हो, फले फूले इधर उर्दू उधर हिंदी सलामत हो, फले फूले इधर उर्दू उधर हिंदी सलामत हो। भोपाल की नुमाइंदगी के हवाले से एक किता ये भी पेश खिदमत है कि जहाँ उर्दू फ़ज़ाओं में भुला जादू हवाओं में, जहाँ उर्दू फ़ज़ाओं में भुला जादू हवाओं में, अदब के चश्मे बहते हैं इसे भोपाल कहते हैं, अदब के चश्मे बहते हैं इसे भोपाल कहते हैं।
रिवायत ये हमारी है, हमें जान से भी प्यारी है। रिवायत ये हमारी है, हमें जान से भी प्यारी है। यहीं पर हम भी रहते हैं, इसे भोपाल कहते हैं। यहीं पर हम भी रहते हैं, इसे भोपाल कहते हैं। आशिकी को निसाब कर डाला, सब बराबर हिसाब कर डाला। आशिकी को निसाब कर डाला, सब बराबर हिसाब कर डाला। तुमको शौक़े मुताला था ना, मुताला स्टडी, तुमको शौक़े मुताला था ना, हमने चेहरा किताब कर डाला। तुमको शौक़े मुताला था ना, हमने चेहरा किताब कर डाला। और एक ये हल्का पुल्का माहौल, तो हल्का पुल्का किताबी पेश खिदमत है कि हर घड़ी सुबह शाम रहते हो, हर घड़ी सुबह शाम रहते हो, किससे महवे कलाम रहते हो। हर घड़ी सुबह शाम रहते हो, किससे महवे कलाम रहते हो। जब भी देखो तो ऑनलाइन हो, जब भी देखो तो ऑनलाइन हो, ख़ास होकर भी आम रहते हो, ख़ास होकर भी आम रहते हो। चलो खुशियाँ मनाएं हम, उड़ाएं रंग होली में। चलो खुशियाँ मनाएं हम, उड़ाएं रंग होली में। खनक उठी है पायल भी, बजे मृदंग होली में। खनक उठी है पायल भी, बजे मृदंग होली में। दिलों के फासले भूले, दिलों के फासले भूले, संदेशा दे मोहब्बत का। दिलों के फासले भूले, संदेशा दे मोहब्बत का। तनिक लग जाओ सीने से, भुलाकर ढंग होली में। तनिक लग जाओ सीने से, भुलाकर ढंग होली में। तकाजा है ये फागुन का कि रंगों में सिमट जाएं। तकाजा है ये फागुन का कि रंगों में सिमट जाएं। न मैं हिंदू न तुम मुस्लिम, न मैं हिंदू न तुम मुस्लिम, मचे हुड़दंग होली में। इसे फिर से सुनिए कि तकाजा है ये फागुन का कि रंगों में सिमट जाएं। न मैं हिंदू न तुम मुस्लिम, मचे हुड़दंग होली में। उसूलों को इधर कर ले, रिवायत को उधर कर ले। उसूलों को इधर कर ले, रिवायत को उधर कर ले। पतंगों की तरह बहकूं हवा के संग होली में। उसूलों को इधर कर लो, रिवायत को उधर कर लो। उसूलों को इधर कर लो, रवायत को उधर कर लो। पतंगों की तरह बहकूं हवा के संग होली में। पतंगों की तरह बहकूं हवा के संग होली में। पलाशी ओढ़ कर चूनर, बसंत आया है धरती पर। पलाशी ओढ़ कर चूनर, बसंत आया है धरती पर। खुमार आँखों से छलके है, लबों से भंग होली में। खुमार आँखों से छलके है, लबों से भंग होली में। अजब रंगों की माया है, कई रंगों की काया है। अजब रंगों की माया है, कई रंगों की काया है। कमल सी कामनी वाला हुई सतरंग होली में। कमल सी कामनी वाला हुई सतरंग होली में। ये शब्दों की है फुलकारी, ये लफ्ज़ों का खजाना है। ये शब्दों की है फुलकारी, ये लफ्ज़ों का खजाना है। कि अंबर मौन की अब हो, तपस्या भंग होली में। कि अंबर मौन की अब हो, तपस्या भंग होली में। ये होली के हवाले से था। और एक यहाँ पर बात गंगा जमुनी तहजीब की हो रही है। एक गीत है हिंदी उर्दू गीत, जिसमें हिंदी और उर्दू की रिवायात का जो इम्तिजाज है उसको पेश करने की कोशिश है। रचयिता हैं ये गीतों के, वो गजलों के हैं शहदाई। रचयिता हैं ये गीतों के, वो गजलों के हैं शहदाई। इधर शब्दों की वीणा है, उधर लफ्जों की शहनाई। इधर शब्दों की वीणा है, उधर लफ्जों की शहनाई। कि हिंदी प्रेम की भाषा, मोहब्बत नाम उर्दू का, ये मर्यादा का बादल है, वो कदरों की है पुरवाई।
ये मर्यादा का बादल है, वो कदरों की है पुरवाई। इधर शब्दों की वीणा है, उधर लफ्जों की शहनाई। इस बंद पर ध्यान दीजिएगा कि है गागर रस भरी हिंदी, तो शीरीनी है उर्दू में। विचारों की सुगंध महके, तो भीगे लफ्ज जादू में। सपन चरखे पे ये गाते, तो ख्वाबों को बुने उर्दू। है श्रृंगारों का रस इसमें, निजाकत की वो सौदाई। है श्रृंगारों का रस इसमें, निजाकत की वो सौदाई। इधर शब्दों की वीणा है, उधर लफ्जों की शहनाई। ये उर्दू मेरी बहना है, ये हिंदी का ही कहना है। मिली है इस तरह दोनों, इन्हें मिलकर ही रहना है। विचारों को बयां कर दे, ख्यालों को बयां कर दे, कि मुक्तक छंद जो पाई, गजल उर्दू ने महकाई। कि मुक्तक छंद जो पाई, गजल उर्दू ने महकाई। इधर शब्दों की वीणा है, उधर लफ्जों की शहनाई। जुबां दोनों है भारत की, जुबां दोनों है उल्फत की। कई गुलकारियां इनमें, जुबां दोनों मोहब्बत की। तिलक भारत के माथे का, तो उर्दू शान भारत की। है जन्मी एक माता से, है भारत इनकी अंगनाई। है जन्मी एक माता से, है भारत इनकी अंगनाई। इधर शब्दों की वीणा है, उधर लफ्जों की शहनाई। मैं तमाम अपने सुनने और देखने वालों की दिल से शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने यहाँ पर मुझे सुना और बर्दाश्त किया। और एक बार फिर से होली की बहुत सारी हार्दिक शुभकामनाओं के साथ पीपल समाचार पत्र के जो भी मुंतज़मीन हैं, मैं उन सब की बहुत ममनून और मुतशक्किर हूँ, शुक्रगुजार हूँ। आप सभी का धन्यवाद, शुक्रिया। मुशायरे के इसी सिलसिले में अगली पायदान पर है डॉक्टर आज़म अपने उम्दा तरीन शेरों के साथ। वे मोहब्बत की शायरी करते हैं, वे इंसानियत और इश्क के पैरोकार हैं। उनका एक शेर है, मोहब्बत शराफत दयानत सदाकत। मोहब्बत शराफत दयानत सदाकत, न जाने कहाँ इनको हम भूल आए। पेश हैं डॉक्टर आज़म, सुनिए। दोस्तों, मैं आज यहाँ मौजूद हूँ होली पर आपको न सिर्फ शुभकामनाएं दूंगा, बल्कि कुछ अपनी शायरी से भी आपको कुछ न कुछ होली जैसा कुछ मज़ा देने की कोशिश करूँगा। और जिस तरह से होली का जो उत्सव है वो उल्लास का उत्सव है, वो हर्ष का उत्सव है, तो आज हमने ख़ास तौर से कुछ चीज़ें संजीदा भी चुनी हैं और कुछ ऐसी चीज़ें भी चुनी हैं जिसमें आपको मज़ाक मिलेगा, जिसके अंदर आपको व्यंग्य मिलेगा और जिसके अंदर आपको हास्य मिलेगा। क्योंकि हम सब जानते हैं कि ये वो त्यौहार है जिसमें सबसे बड़ी जो बात है, जो इसकी जो सबसे बड़ा जो संदेश है वो ये है कि हम रंगों में इस कदर रंग जाएं कि हमारे सारे भेद मिट जाएं। होली का एक ही स्पष्ट संदेश है कि हम सब एक जैसे दिखें, एक हो जाएं और एक दिखाई देने लगे। यानी हम सब, कोई तमीज़ ना हो, कोई गोरा ना हो, कोई काला ना हो, कोई छोटा ना हो, कोई ठिगना ना हो। क्या बात वो कि हम सब जो मिलके एक जैसे हो जाएंगे। और ये होली का मूल तत्व जो मेरे समझ में आता है कि लोगों की पहचान मिटा दो और सबको एक ही रंग में रंग डालो ताकि सब एक जैसे हो जाए, सब एक रंग में रंग जाए। तो दोस्तों, ये एक बुनियादी बातों के बाद
मैं आपके सामने कुछ शेर पेश करूंगा और आप सबको होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं भी मेरी तरफ से, बहुत बहुत शुभकामनाएं। पिछले साल होली के इन्हीं दिनों में बड़ी परेशानियों से हम लोगों को एक तरह से ऐसा एक तूफान, एक मुसीबत, एक परेशानी हमारे पीछे पड़ी कि पूरी इंसानियत के पीछे पड़ी। न सिर्फ हमारा शहर, न सिर्फ हमारा देश, बल्कि पूरे विश्व में एक कोहराम समझ गया था। ये वही दिन थे। हम सब हाथ उठा के ही दुआ करते हैं कि इस बार का साल ऐसा ना गुजरे। हम होली भी पूरे उल्लास से मनाएं, हम ईद भी पूरे उल्लास से मनाएं। तमाम त्यौहार जो हम लोगों ने घर में घुट घुट के मनाए हैं वो इस बार ना हो। हमें पूरी स्वतंत्रता मिले, हमें पूरी आज़ादी मिले। हम त्योहारों के जो मर्म है, जो उल्लास है, जो खुशी है, उसका उपयोग कर सकें, उसको हम पा सकें। ये मेरी कामना है। ऊपर वाले से मेरी यही दुआ है कि इस मुसीबत से, इस वबा से जो हम सब त्रस्त हैं, ये यहाँ से ख़त्म हो जाए और हम अपने त्योहारों को बहुत बेहतर तरीके से मनाएं। तो आइए होली के उपलक्ष्य में कुछ शेर आपके सामने मैं पेश करता हूँ। सबसे पहले मैं आपके सामने कुछ ऐसे शेर जो मेरी एक शिनाख्त भी है, मेरी पहचान है, वो शेर आपके सामने पेश करने की कोशिश करता हूँ कि यो लिखने को हमने भी लिखा बहुत है, यूँ लिखने को हमने भी लिखा बहुत है, पसंद आए एक शेर इतना बहुत है। यूँ लिखने को हमने भी लिखा बहुत है, पसंद आए एक शेर इतना बहुत है। और नहीं जहर की थैली इंसान के मुंह में, कि नहीं जहर की थैली इंसान के मुंह में, ज़बान से मगर वो उगलता बहुत है, ज़बान से मगर वो उगलता बहुत है। हो मंदिर की मस्जिद कि हो वो कलीसा, इबादत में भी अब दिखावा बहुत है, इबादत में भी अब दिखावा बहुत है। और ये शेर कि अजब हाल में महफिलें हैं अदब की, अजब हाल में महफिलें हैं अदब की, सुखन कम हुनर कम तमाशा बहुत है, तमाशा बहुत है। ये चंद शेर आपके सामने पेश किया मैंने, और चंद शेर और आपके सामने मैं पेश करना चाहता हूँ कि बिकेगी उसकी ही दस्तार तय है, बिकेगी उसकी ही दस्तार तय है, कि जिसकी कीमते किरदार तय है। बिकेगी उसकी ही दस्तार तय है, कि जिसकी कीमते किरदार तय है। और चूंकि पीपल समाचार के माध्यम से आप ये प्रोग्राम सुन रहे हैं, और वो भी एक समाचार पत्र है, परंतु एक शायर का की सोच क्या होती है, वो तो अक्सर सच्चाइयों को देखता है, कुछ कटाक्ष को देखता है। और कई बार ऐसा आवश्यक नहीं कि हर अखबार ऐसा ही करते हो, लेकिन ये शेर पूरे माजरत के साथ इस मंच से मैं पढ़ रहा हूँ कि बिकेगी उसकी ही दस्तार तय है, कि जिसकी कीमते किरदार तय है। हुआ था हादसा कुछ और लेकिन, हुआ था हादसा कुछ और लेकिन, लिखेगा और कुछ अखबार तय है, लिखेगा और कुछ अखबार तय है। और हर घर का एक मामला है। कभी हम संयुक्त परिवारों में रहा करते थे, धीरे धीरे विघटन के शिकार हुए, फूट आती गई, तो क्या सूरत हाल बनी ये देखे कि बड़े आंगन पे इतराओ न इतना, बड़े आंगन पे इतराओ न इतना, उठेगी इसमें भी दीवार तय है, उठेगी इसमें भी दीवार तय है। और एक बड़ा नाजुक सा शेर दोस्तों, कोई भी रिश्ता हो, फैमिली का कोई रिश्ता हो, दोस्ती का कोई रिश्ता हो, हमने देखा है कि एक आदमी अगर गर्म हो तो दूसरे को नरम होना चाहिए। दोनों गर्म हो गए तो फिर वो तकरार तक बात पहुंचती है और विघटन तक बात पहुंचती है और रिश्ता खत्म हो जाता है। इसके लिए मेरा एक संदेश है सभी लोगों के लिए, वो ये है कि हुनर है, हुनर है ऐसे रिश्तों को निभाना, हुनर है ऐसे रिश्तों को निभाना जहां हर बात पर तकरार तय है, जहां हर बात पर तकरार तय है। और इसका मक्ता यूँ है कि सदा सच बोलते हो तुम भी आज़म, सदा सच बोलते हो तुम भी आज़म, तुम्हारे वास्ते भी दार तय है, तुम्हारे वास्ते भी दार यानी फांसी का फंदा तय है। जो सच बोलता है उसके लिए तो बड़े आंगन पे इतराओ न इतना, उठेगी इसमें भी दीवार तय है। दोस्तों मेरे कुछ ये अलग अलग शेर थे जो आपके सामने मैंने पेश किया। और आज के दिन विशेष तौर से चूँकि होली का आयोजन है, तो अगर कोई उल्लास भरी चीज़ ना सुनाए, कोई ऐसी रचना ना सुनाए जिससे आप पुलकित हो जाएं, आप आनंदित हो जाएं,
आपका मन जो है तरंगों से बहने लगे तो कुछ बात ना बनेगी। लिहाजा मैंने कोशिश की है और एक मज़ाहिया तौर से एक गज़ल नुमा एक चीज़ आपको सुना रहा हूँ जो विशेष तौर से मैंने होली की ही उपलक्ष्य में लिखी थी, वो आपको सुनाने की मैं हिम्मत कर रहा हूँ। देखिएगा कि सुनाए सियासत हो खैर तेरी, लुटा के पैसे तेरी गली में। कि सुनाए सियासत हो खैर तेरी, लुटा के पैसे तेरी गली में। कई उचक्के भी बन गए हैं शरीफ ज़ादे तेरी गली में। कि कई उचक्के भी बन गए हैं शरीफ ज़ादे तेरी गली में। और शरीफ इंसान हूँ मैं, शरीफ इंसान हूँ मैं तो जाना, अब आऊँ कैसे तेरी गली में। शरीफ इंसान हूँ मैं तो जाना, अब आऊँ कैसे तेरी गली में। इधर खड़े हैं उधर खड़े हैं कई कमीने तेरी गली में। माजरत चाहेंगे, ये लफ्ज़ बड़े बड़े शायरों ने भी इस्तेमाल किया है, इसलिए मैंने भी ये लफ्ज़ को अक्सर इस्तेमाल नहीं करता, लेकिन बड़े शायरों ने भी इस्तेमाल किया और मकसद के लिए कि शरीफ इंसान हूँ मैं तो जाना, अब आऊँ कैसे तेरी गली में। इधर खड़े हैं उधर खड़े हैं कई कमीने तेरी गली में। है तेरी औकात कितनी आला, इसी से मालूम हो रहा है। कि है तेरी औकात कितनी आला, इसी से मालूम हो रहा है। कली है बिखरी न फूल बिखरे, है बिखरे जूते तेरी गली में, है बिखरे जूते तेरी गली में। और एक शेर है कि गया था एक रोज तुझसे मिलने, पकड़ लिया तेरे भाइयों ने। कि गया था एक रोज तुझसे मिलने, पकड़ लिया तेरे भाइयों ने। उतार डाला खुमारे उल्फत, वो मारे डंडे तेरी गली में, वो मारे डंडे तेरी गली में। और शेर देखिए, इसमें संजीदा शेर भी कि पयाम उल्फत सलाम उल्फत हुजूर तेरे मैं कैसे लाता। कि पयाम उल्फत सलाम उल्फत हुजूर तेरे मैं कैसे लाता। है शेर कुत्ते तेरी गली के जो काट खाते तेरी गली में, है शेर कुत्ते तेरी गली के जो काट खाते तेरी गली में। और तू है सितमगर तू मेहरबान है, तू नर्म दिल है तू संग दिल है। सारी विशेषताएं उसके अंदर कि तू है सितमगर तू मेहरबान है, तू नर्म दिल है तू संग दिल है। ज़बान जितनी बयान उतने तेरे ही चर्चे तेरी गली में। बयान जितने ज़बान जितनी तेरे ही चर्चे तेरी गली में। और ये जो ख़ास जो अशार होली के उपलक्ष्य में आपके सामने पेश है कि अबीर छिड़के गुलाल छिड़के मनाए होली मनाए खुशियाँ। कि अबीर छिड़के गुलाल छिड़के मनाए होली मनाए खुशियाँ। नशे में झूमे कुछ इस तरह से न होश आए तेरी गली में। नशे में झूमे कुछ इस तरह से न होश आए तेरी गली में। हो चाहे मुस्लिम हो चाहे हिंदू, गरीब हो या अमीर कोई। कि हो चाहे मुस्लिम, जो मर्म है त्योहारों का वो यही है मर्म कि हम सब हो जाए, कोई मुफलिस कोई नादार, कोई फर्क न रहे, सबके पास खुशी आए। तो हो चाहे मुस्लिम हो चाहे हिंदू, गरीब हो या अमीर कोई, भुला के होली पे फर्क सारे हो एक जैसे तेरी गली में, हो एक जैसे तेरी गली में। और दिलों को आपस में जोड़ दें जो, दिलों के आपस में जोड़ दें जो, है रंग होली के गोंद जैसे। कि दिलों को आपस में जोड़ दें जो, है रंग होली के गोंद जैसे। तो रंग उस पर भी डाल देना जब आज़म आए तेरी गली में, जब आज़म आए तेरी गली में। अबीर छिड़के गुलाल छिड़के मनाए होली मनाए खुशियाँ। नशे में झूमे कुछ इस तरह से न होश आए तेरी गली में। तो दोस्तों, मैं डॉक्टर मोहम्मद आज़म, जो यहाँ पे यूनानी फार्मेसी और शफाखाना है उसमें मैं अधीक्षक की पोस्ट पर हूँ। और ये मेरा शौक़ है शायरी का, और मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूँ आपके तमाम टीम का जिन्होंने मुझे ये अवसर दिया कि आपके सामने मैं कुछ पेश कर सकूँ। और इसके लिए मैं दिल के बिल्कुल कहना चाहिए समीम क़ल्ब से कहते दिल के अंदरूनी भाग से
आप सबका शुक्रगुजार हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया। और अब हम आज के मुशायरे की आखिरी पायदान पर पहुंच चुके हैं। देश भर के मंचों पर रंग जमाने वाले शायर अंजुम बारा बंकवी हमारे साथ हैं। उनका एक शेर है, शायद किसी गुलाब से टकराई थी सबा, शायद किसी गुलाब से टकराई थी सबा, खुशबू का एक दाग हवा के बदन पे था। पेश है आपकी खिदमत में अंजुम बारा बंकवी। दोस्तों आदाब, मेरा नाम डॉक्टर अंजुम बारा बंकवी है। मैं बदल का मामूली सा खिदमतगार हूँ, आपके हुजूर हाजिर हूँ। होली जो पूरी दुनिया में ये त्यौहार अपनी विशेषता के लिए अपनी अलग एक पहचान रखता है। पूरी दुनिया के तमाम मज़हबों में ये अकेला त्यौहार ऐसा है जिसको सब लोग बड़ी अकीदतों से, इसलिए कि इसमें जितने रंग ऊपर वाले ने बनाए हैं उन सब रंगों की मौजूदगी से ये त्यौहार है, इसलिए इसकी अपनी एक अलग महत्ता है, इसकी एक अलग एक अहमियत है। उसी सिलसिले में हाजिर हुआ हूँ, चूँकि मैंने अर्ज़ किया कि मैं बदल का खिदमतगार हूँ। जो कुछ भी आपके हुजूर पेश करूँगा, जो भी अर्ज़ करूँगा, वो उसी हवाले से, उसी पैमाने में, उसी फ्रेम में मैं कुछ शेर आपको सुनाता हूँ। एक बार फिर आपकी खिदमत में मुबारकबाद पेश करता हूँ होली की। ईश्वर करे, अल्लाह करे हमेशा ये दिन आपकी ज़िंदगी में ऐसे ही रंगों की तरह से आता रहे और आप उसका जश्न, उसका उत्सव मनाते रहें। वैसे भी हमारा मुल्क जो है उत्सव प्रधान देश है, हमेशा त्योहारों को जश्न की तरह हमेशा मनाया जाता है। सो आज भी हम लोग उसको उसी तरह सेलिब्रेट करते हैं, उसी तरह उसका जश्न मनाते हैं। सो मैं कुछ आपको शायरी की ज़बान में अर्ज़ करता हूँ। पहले होली के हवाले से ही कुछ शेर सुनाता हूँ, फिर आपको यकीनन पसंद आएंगे शेर। आवाज़ मेरी थोड़ी सी गनीमत है, आप कहेंगे तो मैं तरन्नुम से भी आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा। पहले दो शेर अर्ज़ करता हूँ कि आज होगा सिंगार होली का, आज होगा सिंगार होली का, तुमने देखा है प्यार होली का, जहाँ को रहता है दिल को रहता है, जहाँ को रहता है दिल को रहता है, साल भर इंतजार होली का, साल भर इंतजार होली का। अब यहाँ से शेर सुनाता हूँ आपको कि जिंदगी की बहार होली में, जिंदगी की बहार होली में, देख तो आके यार होली में, जिंदगी की बहार होली में, देख तो आके यार होली में, खुशबुओं की धनक है धरती पर, खुशबुओं की धनक है धरती पर, आसमां पर निखार होली में, आसमां पर निखार होली में, लोग तारे शुमार करते हैं, लोग तारे शुमार करते हैं, हम करें दिल शुमार होली में, लोग तारे शुमार करते हैं, हम करें दिल शुमार होली में, कुछ समंदर मिजाज लम्हों का। बतौर खास अर्ज करता हूँ शेर, मैं बार बार ये अर्ज करता हूँ कि मैं बदल का खादिम हूँ, सो बदल की ज़बान में कि कुछ समंदर मिजाज लम्हों का है बड़ा इंतज़ार होली में, है बड़ा इंतज़ार होली में, सात रंगों के दीप रोशन है, सात रंगों के दीप रोशन है, कैसा बिखरा है प्यार होली में, कैसा बिखरा है प्यार होली में। ये बतौर ख़ास पांचों शेर आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। दोस्तों कितनी वसअत है, कितनी गुंजाइश है, और रंगों के बगैर तो दुनिया में कोई चीज़ मुमकिन नहीं। दुख का, सुख का, उसका भी एक रंग होता है। मैं गदर की ज़बान में अर्ज़ करता हूँ कि बेनियाजी का दिखावा है मगर होली में, बेनियाजी का दिखावा है मगर होली में, तितलियां फूल पे रखती हैं नजर होली में, बेनियाजी का दिखावा है मगर होली में, तितलियां फूल पे रखती हैं नजर होली में, जिनके चेहरों पे उदासी ही लिखी रहती है, जिनके चेहरों पे उदासी ही लिखी रहती है, मुस्कुराते हुए आते हैं नजर होली में, जिनके चेहरों पे उदासी ही लिखी है वो भी
जिनके चेहरों पे उदासी ही लिखी है वो भी मुस्कुराते हुए आते हैं नजर होली में। घर से निकलो कभी बाहर की खबर भी रखो, घर से निकलो कभी बाहर की खबर भी रखो, लोग रखते हैं जमाने की खबर होली में। घर से निकलो कभी बाहर की खबर भी रखो, लोग रखते हैं जमाने की खबर होली में। चांद तारे तो कतारों में खड़े रहते हैं, चांद तारे तो कतारों में खड़े रहते हैं, ऐसा होता है उजालों का सफर होली में। चांद तारे तो कतारों में खड़े रहते हैं, ऐसा होता है उजालों का सफर होली में। छेड़ती है शेर बतौर खास आपकी खिदमत में कि छेड़ती है कोई मासूम सी खुशबू दिल को, छेड़ती है कोई मासूम सी खुशबू दिल को, रोकता है कोई बेनाम सा डर होली में। छेड़ती है कोई मासूम सी खुशबू दिल को, रोकता है कोई बेनाम सा डर होली में। ये तो होली के हवाले से मैंने अर्ज किया। एक गज़ल के चंद शेर सुनाता हूँ, फिर तरन्नुम से आपको सुनाता हूँ कि लहजे की उदासी कम होगी, बातों में खनक आ जाएगी। लहजे की उदासी कम होगी, बातों में खनक आ जाएगी। दो रोज हमारे साथ रहो, चेहरे पे चमक आ जाएगी। लहजे की उदासी कम होगी, बातों में खनक आ जाएगी। दो रोज हमारे साथ रहो, चेहरे पे चमक आ जाएगी। ये चांद सितारों की महफिल मालूम नहीं कब रोशन, ये चांद सितारों की महफिल मालूम नहीं कब रोशन हो। तुम पास रहो, तुम साथ रहो, जीवन में महक आ जाएगी। तुम पास रहो, तुम साथ रहो, जीवन में महक आ जाएगी। कुछ देर में बादल बरसेंगे, कुछ देर में सावन झूमेंगे, कुछ देर में बादल बरसेंगे, कुछ देर में सावन झूमेंगे। तुम जुल्फ यूं ही लहराए रहो, मौसम में सनक आ जाएगी। तुम जुल्फ यूं ही लहराए रहो, मौसम में सनक आ जाएगी। ये भी शेर सुनिएगा कि जब उसकी मलाहत के किस्से लिखूंगा बदल के शेरों में। ये जरा सा मुश्किल लफ्ज़ है, मगर मेरे उस्तादों ने बताया कि जिस लफ्ज़ के मतलब बता के आप शेर सुनाएंगे वो शेर कमज़ोर हो जाएगा। इसलिए कि आपको थोड़ी मेहनत ज़रूरी है कि जिस लफ्ज़ को बता के अगर शेर आपने किसी भी लफ्ज़ को बता के शेर सुनाया तो ज़रा सा जो आपकी समझ में आ रहा है तो अच्छा है, और नहीं समझ में आ रहा है तो ज़्यादा अच्छा है, इसलिए कि आपकी समझ में नहीं आ रहा है। इसलिए बताना मैं उसको कर्तव्य समझता हूँ कि जब उसकी मलाहत के किस्से लिखूंगा बदल के शेरों में, हर रूखे फीके मिसरे में तासीर नमक आ जाएगी। हर रूखे फीके मिसरे में तासीर नमक आ जाएगी। जिस बात का मतलब खुशबू है हर गांव के कच्चे रास्ते पर, कैसे मूल्य, कैसे वैल्यूज, कैसी कदरें बदलती हैं। शेर अर्ज करता हूँ कि जिस बात का मतलब खुशबू है हर गांव के कच्चे रास्ते पर, उस बात का मतलब बदलेगा जब पक्की सड़क आ जाएगी। उस बात का मतलब बदलेगा जब पक्की सड़क आ जाएगी। सूरज को जरा कोई ढलने दो, कुछ वक्त का दरिया बहने दो। जो धूप अभी तक सर पर है वो पांव तलक आ जाएगी। जो धूप अभी तक सर पर है वो पांव तलक आ जाएगी। ये सोच के तेरे कदमों की कुछ खाक उड़ा दी गुलशन में, ये सोच के तेरे कदमों की कुछ खाक उड़ा दी गुलशन में। हर फूल में तेरे चेहरे की थोड़ी सी झलक आ जाएगी। हर फूल में तेरे चेहरे की थोड़ी सी झलक आ जाएगी। दो तीन शेर और सुनाता हूँ कि महक जिस गम की लासानी रहेगी, महक जिस गम की लासानी रहेगी, उसी की दिल पे सुल्तानी रहेगी। महक जिस गम की लासानी रहेगी, उसी की दिल पे सुल्तानी रहेगी। किसी का दिल दुखाओगे तो घर में, किसी का दिल दुखाओगे तो घर में बहुत दिन तक परेशानी रहेगी। किसी का दिल दुखाओगे तो घर में बहुत दिन तक परेशानी रहेगी। चिरागों ने बड़ी हिम्मत से पूछा, चिरागों ने बड़ी हिम्मत से पूछा, हवा किस वक्त तूफानी रहेगी। चिरागों ने बड़ी हिम्मत से पूछा, हवा किस वक्त तूफानी रहेगी। गुलों के पैरहन पहनेंगे मौसम, गुलों के पैरहन पहनेंगे मौसम, फजाए दिल मगर धानी रहेगी। गुलों के पैरहन पहनेंगे मौसम, फजाए दिल मगर धानी रहेगी। तुझे पाना मेरे बस में नहीं है, तुझे पाना मेरे बस में नहीं है, मगर कोशिश तो इम्कानी रहेगी। तुझे पाना मेरे बस में नहीं है, मगर कोशिश तो इम्कानी रहेगी। आखिरी शेर है इस सदर का कि हमें आना है हाले दिल सुनाने, हमें आना है हाले दिल सुनाने, तुम्हें किस रोज आसानी रहेगी। हमें आना है हाले दिल सुनाने, तुम्हें किस रोज आसानी रहेगी।
2-3 शेर इजाजत हो तो मैं तरन्नुम से अर्ज करूं। ख्वाब के बोझ से गिर गिर के संभलने वाले, ख्वाब के बोझ से गिर गिर के संभलने वाले, अच्छे लगते हैं मुझे नींद में चलने वाले, अच्छे लगते हैं मुझे नींद में चलने वाले। शेर सुनिएगा। इस उदासी के धुएं से तो यही लगता है, इस उदासी के धुएं से तो यही लगता है, बुझ गए होंगे मेरे नाम से जलने वाले, बुझ गए होंगे इस उदासी के धुएं से तो यही लगता है, बुझ गए होंगे मेरे नाम से जलने वाले। ये भी शेर सुनिएगा। खुशबुए हाथ उठाकर जो दुआएं मांगे, खुशबुए हाथ उठाकर जो दुआएं मांगे, खत्म हो जाएंगे सब जहर उगलने वाले, खत्म हो जाएंगे सब जहर उगलने वाले। वो अगर चाहे तो पीपल में खजूरें आ जाए, वो अगर चाहे तो पीपल में खजूरें आ जाए, वरना ये बाज शजर अब नहीं फलने वाले, वरना ये बाज शजर अब नहीं फलने वाले। आखिरी शेर और आपकी मोहब्बतों को सलाम। रास्तों आज बता दो कि हकीकत क्या है, रास्तों आज बता दो कि हकीकत क्या है, थक के क्यों बैठ गए साथ में चलने वाले, थक के क्यों बैठ गए साथ में चलने वाले। बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश। एक बार फिर आप सबकी खिदमत में होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद, शुक्रिया। अंजुम बाराबंकी की खूबसूरत शायरी के साथ हम इस मुशायरे की समापन की इजाज़त चाहेंगे। उम्मीद है मुशायरा पसंद आया होगा। पीपुल्स समाचार की तरफ से होली की एक बार फिर सभी पाठकों दर्शकों को हार्दिक शुभकामनाएं, बधाई, धन्यवाद।